आमर प्रथम प्रसंग केते घातक मृत्युर सिरप विदेश को रप्तानी होईछि कि कोल्ड ड्रिंक कप सिरप भारत सरकार को स्पष्टीकरण मागिला विश्व स्वास्थ्य संगठन तत्काल रिपोर्ट देबाकू कहिछि WHO 20 रु अधिक शिशुंकर मृत्युर कारण होइथिबा एही घातक कप सिरप को किपरि अनुमोदन दियागला अनुमोदन पूर्वरु यार परीक्षा होइथिला कि बाहर देश को एही कप सिरप रप्तानी होईछि कि जदि होईछि केउ देश को होईछि ए सबु प्रश्नर उत्तर मागिछि विश्व स्वास्थ्य संगठन भारतर सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन CDSCO एवं स्वास्थ्य मंत्रालय को चिठी लिखि जवाब मागिछि अनेपटे कोल्ड ड्रिंक कप सिरप सेवन जनित मृत्यु संख्या बढ़िबारे लागिछि मध्य प्रदेश रे 24 शिशुंक जीवन नेलाणी कोल्ड ड्रिंक आउ 5 जन शिशुंकर किडनी फेल्योर सेमाने चिकित्साधीन अछंती तमिलनाडु भित्तिक स्ट्रेसान फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित ही कप सिरप रे 48.6% डायथिलिन ग्लाइकॉल DG रहिथिबा परीक्षारु स्पष्ट होईछि जे अत्यंत विषाक्त एवं मानव शरीर पई घातक गुरुत्वपूर्ण कथा होईछि एही कप सिरप रे कोनोसी कॉशन बा सतर्क सूचना नथिला मृत्यु संख्या बढ़ुथिबा बेले स्ट्रेसान फार्मास्यूटिकल्स रो श्रीपेरुम्बदूर यूनिट रे चढ़ो करी एहाकू सील करा जायछि ड्रग कंट्रोलर को सह 3 जन अधिकारी को निलंबन करा जायछि पूर्वरु डाक्तरों को गिरफ्त करा जायतिला तेज वर्तमान WHO तरफ स्पष्टीकरण मगा जायछि भारत सरकार को जे कोल्ड ड्रिंक कप सिरप जहा कि वर्तमान मृत्युर तांडव रचुछि मध्य प्रदेश रे 24 शिशुंकर जीवन नेछि आ 5 जनकर किडनी फेलियर होईछि एही कप सिरप को देश बाहर को रप्तानी करा जायछि कि एवं जदि करा जायछि केउ देश को करा जायछि या केते घातक किभଳି अनुमोदन मिला एभଳି अनेक प्रश्न पचारिछि WHO संपर्कटी अधिक विस्तृत भाव में आलोचना करबा आम सहित वर्तमान सीधासलख जोड़ी होइछंती वरिष्ठ माइक्रोबायोलॉजिस्ट प्रोफेसर त्रिभुवन महापात्र प्रोफेसर महापात्र स्वागत करूछि आपन को 8 PM को जे भଳି भाव में मृत्युर तांडव रचुछि ये कोल्ड ड्रिंक कप सिरप जहा को मृत्युर सिरप बोली कहा जाउछि केवल मध्य प्रदेश रे ए पर्यंत 24 जनकर जीवन गलानी 5 जनकर किडनी फेल्योर एहा को नै WHO उद्वेग प्रकाश करबा ये स्वाभाविक नुहे कि प्रोफेसर महापात्र नमस्कार एलिना मैडम आउ कलिंग टीवी रो समस्त दर्शक को मोर नमस्कार देखंतु WHO पचारिबाटा स्वाभाविक कारण इंडिया होची फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड बहुत प्रकार औषध इंडिया एक्सपोर्ट करे USA को UK यूरोप पूरा अफ्रीकन कंट्री मिडिल ईस्ट सब जगह को फार्मेसी जाए ड्रग्स मेडिसिन तेणु WHO रे क्वेश्चन टा पचारिबा स्वाभाविक तो WHO टा कला काई आमे सेटा बुझिबा काई कि एक्शन टा निया जाउची काना मते जहा खबर मिलला होय तो मु भूल हे पारे अफ्रीका रो केते कंट्री याकू ऑब्जेक्शन करथिले माने कंप्लेन करथिले एक कप सिरप विषय नेकिरी और सेतबेले किछ एक्शन निया जाय नथिला तो वर्तमान इंडिया रे जेते लोकंकर डेथ हैला तो से अनुसार लोक माने वर्तमान ये हेले सरकार सेति पे एक्शन नेला एज सच कोल्ड सिरप तक 6 वर्ष रु कम पिला को दवा कथा नुहे आउ ये ता 2 वर्ष रा कम पिला को भी दिया जाय छी आउ ए सिरप जोटा तमिलनाडु रे तयारी होतला श्रीसान बोधे फार्मेसी श्रीसान फार्मास्यूटिकल्स हां श्रीसान फार्मास्यूटिकल्स तातिर एक्चुअली गोटे जिंस से लिखैछन डाइथिलिन ग्लाइकॉल एक्जेक्टली सर मु सेही प्रसंग को आसुथिली जो डाइथिलिन ग्लाइकॉन कथा आपण कहउछंती ये प्रकृत रे गोटे कप सिरप रे माने केते प्रतिशत रे रहिबा कथा जहा सूचना रहिछि एथिरे 48.6% रहिछि विषाक्त डाइथिलिन ग्लाइकॉल ये केते प्रतिशत रहिबा कथा एते अधिक मात्रा रे रहिले यार कोन प्रभाव पड़ी थाए मनुष्य शरीर पर केते विषाक्त प्रोफेसर महापात्र डी बुझाई कोंतु एक्चुअली एटा लिखा है कि 0.1% रु 0.5% मैक्सिमम एति की मिसेबा कथा एटा तो पेंट जो करंती पेंट करिवार से डाइल्यूएंट तार तो सेटा तो विषाक्त हमर ओडिया रे कहंते को माळिया मिलले पेंट भी पी जीवो राइट केते केरोसिन कहंती केते पेंट कहंती तो एटा विषाक्त जिंस
आउ यार साइड इफेक्ट बहुत तेणु जितेबले 48.6% कंटामिनेशन अच्छी एटा कंटामिनेशन तेणु एटा को तो क्षमणीय नुहे एटा क्रिमिनल केस एवं सरकार क्रिमिनल केस भी लॉन्च कर देछि फैक्ट्री गुडी को बंद करा हेछि तेणु सर ये गोटे मेडिसिन गुरुत्वपूर्ण बाहर प्रश्न को भी जाओ पचारिछि डब्ल्यूएचओ जे डब्ल्यूएचओ रो प्रश्न ई घातक सिरप को किभଳି अनुमोदन मिलिला ये सबुठु बड़ गुरुत्वपूर्ण प्रश्न अनुमोदन पूर्वरु परीक्षा होइथिला कि नाही प्रोफेसर महापात्र टी जानिबा को चाहेबो जेतेबेले जे कोनोसी मेडिसिन नूतन मेडिसिन निर्माण हुए एवं ये मार्केट को आसे ता पूर्वरु याकू टेस्टिफाई करा हुए कि नाही याकू टेस्ट करा हुए कि नाही परीक्षा निरीक्षा करा हुए कि नाही गाइडलाइन प्रकृति रे कोन रहिछि प्रोफेसर महापात्र एक्चुअली ये बहुत रिगरस टेस्ट हुए आपण या भाबंतु जे एई सिरप ता जेते बारे माने टेस्टिंग पे देइथिबे वो तो नॉर्मल थिबो सतबे बुझना कि से 0.1 to 0.5 थिबो जेते कमर्शियली जाईची एटा आइदर बाय मिस्टेक बैच रे मिसिची बा इंटेंशनल मिसिची तो ता कहि होबो नै किंतु परीक्षा निरीक्षा करा जाय कि दिया जाय एटा सत्य कथा कहना मु तो ड्रग कंट्रोल ऑफ इंडिया रो मेन केते कमिटी रे थिली तो मु जानि छु एवडा को परीक्षा करा जाय किंतु लोकल लेवल रे अपन देखंतु गोटे कथा हला दिल्ली रे गोटे ऑफिस अछि ड्रग कंट्रोल ऑफ इंडिया प्रोफेसर महापात्र जेंति आपण कहउछंती जदी परीक्षा निरीक्षा करा जाय याको अनुमोदन मिलबा पूर्वरु मार्केट को आसीबा पूर्वरु ताले एई केस रे परीक्षा निरीक्षा होई नाही कि एई लेवल रे आपण कहार त्रुटि देखुछंती प्रकृति रे प्रोफेसर महापात्र देखो सेंटर रो ये जो अप्रूव करि देला हां तापर कहू जो लोकल अथॉरिटी अछंती ड्रग कंट्रोल ऑफिसर लोकली आउ सेमाने होचंती मोस्टली दाई ड्रग कंट्रोल ऑफिसर को टेस्ट करेनी लैब रे बा अन्य प्रकार रे आपण जानुचंती अंडर द टेबल किछि हेई कि अप्रूव कर हेछि एवं दुकान मान को छड़ा हे गला तेणु ताधर ताऊ किछि करि हबो नै लोको एटी प्रोफेसर महापात्र जेंति आपण कहले जे लोकल जो ड्रग कंट्रोलर ऑफिसर से माने निश्चित रूपे दायी तेणु तांको विरोध रे मध्ये कार्यानुष्ठान लेबा आवश्यक प्रोफेसर महापात्र एटी आ गोटे जिंस जानिबा को चाहिबी डब्ल्यूएचओ टी आ गोटे बड़ प्रश्न पचारिछि जेंति आमे मध्ये आलोचना करथिले उद्वेग प्रकाश करिछि एवं एकथा पचारिछि जे ये कफ सिरप जो कोल्ड ड्रिफ कफ सिरप जाको मृत्युर सिरप बोली कहा जाउछि याको देश बाहर को रप्तानी करा जाइछि कि नाही एवं जदी करा जाइछि केउठी को करा जाइछि ये बेस गुरुत्वपूर्ण प्रश्न नुहे कि कारण जदी प्रकृति रे देश बाहर को पठा जाइछि एवं बाहर मध्ये व्यवहार होछि सेठार मध्ये स्थिति भयानक होई पारे तेणु ताकू जानिबा चिन्हट करिबा ताकू रोक लगाइबा गोटे बहुत बड़ पदक्षेप प्रोफेसर महापात्र नहीं माने जदी कोठी पठैचंती मते जा सुनिया पाइले जे अफ्रीकन कंट्री को दिया आइती सेठो आपन को विड्रॉ करियो पड़िबो ए बैच तो याको वापस डाके पड़े मु आपन को आउटे दउची एग्जांपल और पर्टिकुलर मसला का नाम ने बिली सिंगापुर से पाइले जो अप टू द मार्क नुहे सिंगापुर गवर्नमेंट ताको सेठी रोकी दला एवं से मसला सब वापस आसिला फेरस्त आसिला कंट्री को बहुत जगह रे एटा करा जाय जदी कथा होची कोन की जदी बहुत कम डेवलप्ड कंट्री से माने होय तो एते फैसिलिटी नथियो टेस्ट करिया पे जो माने नेले भी से माने भी टेस्ट करबा कथा यार पोटेंसी एग्जैक्टली यार ये जदी न करि पारिथिबे वो कंट्री अछंदी तांकर फैसिलिटी नाही से करि परिबेनी तो से कंट्री रे यूज हिथिबो तो प्रथम रेस्पोंसिबिलिटी हमर टेस्ट करी पठेबा कथा क्वालिटी कंट्रोल जोटा कहूँ आमे ताको ड्रग क्वालिटी कंट्रोल कहूँ क्वालिटी कंट्रोल जदि हमर एठी करा जायनी स्टैंडर्डाइज करा जायनी एवं से अन्य देश को गला सेठी भी से माने क्वालिटी असेस करि नाहंती तले भय भय हबो मृत्युर सिरप हेजिबो बहुत कंट्री बिल्कुल ये सब उत्तर रखिबा को पड़िबो जेतले स्पष्टीकरण मागी छि डब्ल्यूएचओ प्रोफेसर महापात्र आ गोटे बड़ कथा ये दुईटी जिनस एटी सामना को आसुछि डाक्टर को तो गिरफ्त करा जाइछि किंतु डाक्टर याकू प्रेस्क्राइब केमिति करूथिले जदि ठीक रे अनुमोदन करा जाय नथिला
एवं कौन अच्छी सिरप रे डाक्तर माने केमिति एक्चुअली प्रेस्क्राइब करती डाक्तर या प्रेस्क्राइब करुले जहाँ पिला खाई एभली भाव में असुस्थ होई तांकर जीवन गला प्रथम कथा सेकेंड कथा जो भी मेडिसिन थाए से मेडिसिन कौन सब उपादान थाए ताहा मध्य मेडिसिन लिखा होई थाए किंतु ए सिरप रे कौन सी क्वेश्चन मध्य लिखा नथिला ये केते बड़ त्रुटि प्रोफेसर महापात्र बहुत बड़ त्रुटि आपण मु तो ये मेडिकल प्रोफेशन में अच्छी मु प्रैक्टिस करेनी कि कोठी बसेनी किंतु मु जानी जे फार्मास्यूटिकल कंपनी माने केमिति डॉक्टर को इन्फ्लुएंस करती कौन कौन उपाय करती एवं डॉक्टर ताको लिखि चलती से पेशेंट कथा भाबंती एटा एथिकल कंसीडरेशन करवा कथा एथरे एथिक्स और मोरालिटी जति कहार नाही अपन कौन कहिबे ताको बहुत गिफ्ट दियंती बहुत पैसा दियंती तेणु से डाक्तर भासी जाती से भाबंती जे एटा मनुष्यर जीवन जदि एथरे इंग्रेडिएंट लेखा ही नाही कौन से डाक्तर तक दबा कथा नुहे मोराली एटा रॉन्ग एटा प्रैक्टिसिंग डॉक्टर रो एटा होची भूल काम किंतु से किसी गोटे इन्फ्लुएंस पाई को लिखी बिल्कुल एबे डाक्तर मानकु सजाग हेबार समय आसी कारण चेक करी जदि पदक्षेप न नेबे ताले ए भली परिस्थिति उपजिबो डाक्टर महापात्र ए प्रोफेसर महापात्र आ गोटी जिनस आपन जानिबा को चाहिबी ये जो पूरा घटना केवल देश नुहे विदेश हईचय सृष्टि करिछि वर्तमान WHO याकु ने प्रश्नवाची सृष्टि करिछि भारत सरकार को स्पष्टीकरण मागिछि ये आमर देशर औषध नियंत्रण प्रणाली उपरे प्रश्नवाची सृष्टि करूनी कि प्रथम कथा एवं जो आम देशर जो रप्तानी रही माने फार्मा रप्तानी ख्याति को भी ये क्षति पहुंचेबनी कि ये घटना निश्चय पठेबो या भितरे सुजोग देखी अमेरिका जो परिस्थिति इंडिया पे हेची तो से बैन कर दे पारे इंडियन ड्रग्स बैन हबो एज सच भी मो प्रति वर्ष अमेरिका जाउची तो सेटिकार जो इंडियन अछंती से माने मु जदि एठो औषध लेके जाइथा मो पिला माने कहते पापा एवढा सबस्टैंडर्ड औषध काई खाउछे सो दे थिंक जनरल इंप्रेशन होते कि इंडिया जो ड्रग टा सबस्टैंडर्ड ता हालांकि नुहे किंतु तांकर इंप्रेशन जे इटा सबस्टैंडर्ड मेडिसिन तो ये किंतु बिल्कुल ए घटना पई आम देश पर आहुरी बहुत प्रश्नवाची सृष्टि हो जेमती प्रोफेसर महापात्र कहते विशेष करी आमर औषध नियंत्रण प्रणाली उपर प्रश्नवाची सृष्टि हेब जो फार्मा रप्तानी ख्याति अच्छी ताकू निश्चित रूपे क्षति पहुंचब तेणु एबेठु सजाग हेबार समय आसी जो भाव में WHO उद्वेग प्रकाश करिछि एवं प्रश्नवाची सृष्टि करिछि स्पष्टीकरण मागिछि भारत सरकार को जे प्रकृति में एथिरे कौन घातक द्रव्य रही केते घातक ए कोल्ड ड्रिंक कप सिरप जहाँ मृत्युर सिरप कहुच्छे ये विदेश को रप्तानी होइछि कि नहीं जदि होइछि क्योंठु होइछि तार उत्तर वर्तमान भारत सरकार को रखा बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर महापात्र विस्तृत भाव में आम सहित आलोचन सामिल होइथिबारु।